हम खर्राटे क्यों लेते हैं? हाय, मैं हूं डॉक्टर आशीष जालोई, आपका डेस्टिनी डॉक्टर। नींद के दौरान जब हम सांस लेते हैं और छोड़ते हैं, तब हमारी गर्दन और सिर के सॉफ्ट टिश्यू में आए वाइब्रेशन की वजह से हम खर्राटे लेते हैं। ये मुलायम टिश्यू हमारे नाक के रास्ते, टॉन्सिल और मुंह के ऊपरी हिस्से में होते हैं। हमारे सोते वक्त हमारे शरीर में हवा के आने जाने का रास्ता आराम की स्थिति में होता है। तब हवा को अंदर बाहर जाने के लिए जोर लगाना पड़ता है, जिसकी वजह से इन टिश्यूज़ में वाइब्रेशन पैदा होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।